अगर नींबू की कीमत आसमान छू भी रही हो तो भी ये आपके लिए अनमोल दवा साबित हो सकती है। चलिए जानते हैं तरीका। एक नींबू उठाइए और उसे सीधे गैस की आंच पर अच्छे से सेंक लीजिए। फिर इसे बीच से काटकर 1 चम्मच में रस निचोड़ लें। अब इसमें चुटकी भर सेंधा नमक डालकर अच्छे से मिला लीजिए और इसे चाट लीजिए। हफ्ते में 6 दिन अगर आप ऐसा करते हैं तो नतीजे आपको खुद हैरान कर देंगे। जुकाम, खांसी और गले की खराश पल भर में छू मंतर हो जाएगी। ये घरेलू नुस्खा इतना असरदार है कि इसे एक बार जरूर आजमाना चाहिए और हमें फॉलो करना मत भूलिए।